दोस्तों देखिए, हम आपको जुकाम खांसी की दवा दिखाने के लिए जा रहे हैं। जिस जड़ी बूटी को हम बताने जा रहे हैं वो जड़ी बूटी सिर्फ 2 दिन में खांसी को दूर कर देगी। और वो कहीं घर पे कहीं पे नहीं मिलेगी, सिर्फ जंगल में मिलेगी या नहर फेर पे मिलेगी, वो कहीं पे भी नहीं मिलेगी। इसके कई तरह के पेड़ होते हैं। देखो ये पेड़ है, एक कटेरी इसे भी बोला जाता है, मगर इसे आप लेना नहीं है। इस पे पीला फूल आता है, इसको नहीं लेना है। वो इस वाली कटेर को लेना है। इस पे नीले कलर के फूल आते हैं। ये है ना, बीच में ये फूल आता है, बीच में पीला। और हम इसे दिखा सकते हैं आपको, इसका फल भी दिखा सकते हैं ताकि आप जान सकें पूरा। देखो हमारी नहर पे ना बहुत पेड़ खड़े हैं। इस पे बच्चे, छोटे छोटे बच्चे आते हैं, वो इसी की दवा लेकर जाते हैं और अपनी खांसी को भी दूर करते हैं। मिल नहीं रहा है, हम आपको बताते हैं, फल भी बताएंगे। देखो हम ढूंढ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं ढूंढने की, मगर इसमें कांटे बहुत हैं, इसी वजह से। देखो इस तरह का फल होता है, आपको दिख रहा होगा, मगर आपको इस फल को नहीं खाना है। मैं बता रहा हूँ आपको, इस तरह का फल होता है, मगर इस फल को खाने से बहुत खतरनाक हो सकता है। हम देखिए, हम आपको पूरा दिखा देंगे किस तरीक़ा से लेना है। वीडियो के एंड तक बने रहें बस। हम आपको इसकी जड़ वड़ भी दिखा देंगे उखाड़ कर, ताकि आप पूरी तरीक़ा से आप देख सकें और जान भी सकें कि ये पेड़ दूसरा तो नहीं है। देखिए हम लकड़ी से उखाड़ने के लिए जा रहे हैं। इसमें कांटे बहुत हैं, पैर का सहायता लेते हैं, पैर की। देखिए हम दिखा रहे हैं आपको उखाड़ कर। और इस पेड़ को आप अपने घर पे भी लगा सकते हैं, ताकि किसी भी बच्चे को भी जुकाम खांसी की प्रॉब्लम हो, उसकी दवा बनाकर दे सकें। देखिए इस तरह की जड़ होती है, मिल गई आपको, जड़ मिल गई। इस तरह का पूरा पेड़ होता है। इस तरह के नीले फूल होते हैं, पीला होता है। और अब हम बताते हैं इसकी प्रॉपर जानकारी, इसको किस तरीके से लेना है। ये वाले फूल है ना, ये फूल ऐसे, इसमें से ये तोड़ तोड़ के, देखो दूसरे में से बताते हैं, ताज़े फूल में से वो थोड़ा ढीला सा था, इसी वजह से। देखो ये ऐसे, ये वाला है ना, इसमें से ये अलग कर रहे हैं, उसको फेंक दें, इसको रख लें। पीला पीला है ना, इसी को बस आपको तोड़ना है। ऐसे देखो, ऐसे तोड़ के ऐसे इकट्ठा करना है। ऐसे इकट्ठा करके ऐसे कम से कम आपको लेना है 2-3 ग्राम, तो ऐसे फूल लेने हैं आपको। ये नीला फूल नहीं लेना है, ये पीला पीला लेना है, खाली डंडी डंडी सी इसमें बीच में है ना, वो लेनी है। 10-15 फूलों की, 10-12 फूलों की, ये वाला फूल लेके बीच में से निकाल के, ये आपको सुबह सुबह खाली लेना है। सुबह आपको खाना है, फिर आप देखेंगे दूसरे दिन आपकी खांसी में बहुत फर्क हो जाएगा। लेकिन 2 दिन के बाद ये पूरा लिल्ले पे ख़त्म हो जाएगा। ये फल लेना है इस वाली कटेल में से। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।
हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो बाय बाय, थैंक यू, जय हिंद जय भारत।